अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब। आज की वीडियो में मैं आपके साथ वैसलीन से बनी एक बहुत ही ज़बरदस्त रेमेडी शेयर करूंगी। जिन लोगों की बहुत ज़्यादा ड्राई स्किन है, सर्दियों में स्किन फट जाती है, पाँव की एड़ियाँ फट जाती हैं, तो इस रेमेडी को आप यूज़ करें, आपकी एड़ियाँ सॉफ्ट हो जाएंगी। सर्दियों में ड्राई स्किन वालों की स्किन मजीद ड्राई हो जाती है। बर्तन धोने की वजह से, कपड़े धोने की वजह से हाथ फटने लगते हैं, हाथों में गहरे क्रैक्स पड़ जाते हैं या स्किन पील होने लगती है। तो सिर्फ एक बार मेरे कहने पर ये रेमेडी बनाकर ट्राई करें, आपकी स्किन बच्चों जैसी नरम मुलायम हो जाएगी। स्किन पर खुश्की की वजह से बहुत ज्यादा खारिश हो रही है या खुश्की की वजह से झुर्रियां पड़ गई हैं, हाथ बहुत ज्यादा खुरदरे हो गए हैं, पाँव में गहरे क्रैक्स पड़ गए हैं, तो ये वाली रेमेडी बहुत ही आसान है और इसके रिजल्ट बहुत ही अमेजिंग है। सिर्फ 3 दिन अगर आप इसको रेगुलर यूज कर लेंगे तो आपकी स्किन बहुत ज्यादा सॉफ्ट हो जाएगी और रेगुलर यूज करने पर आपकी स्किन नरम मुलायम हो जाएगी, खुश्की खत्म हो जाएगी। रेमेडी को स्टार्ट करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को भी लाइक कर दें। अब हम रेमेडी बनाना स्टार्ट करते हैं। अब सबसे पहले आपने लेनी है डिस्प्रिन की गोलियां। इसे सर दर्द के लिए इस्तेमाल किया जाता है, बहुत ही इफेक्टिव होती हैं, लेकिन ये हमारी स्किन के लिए भी बहुत अच्छी होती हैं। स्किन को हील करती है, रिपेयरिंग का काम करती है। ये हमारी स्किन पर केमिकल एक्सफोलिएशन का काम करती है, डेड स्किन को रिमूव करती है, स्किन को सॉफ्ट और स्मूथ बनाने में हेल्प करती है। और अगर आपको बहुत ज्यादा पिंपल्स हो रहे हैं तो उसके लिए भी डिस्प्रिन की गोली बहुत अच्छी होती है। पिंपल की पेन को खत्म करती है, सोजिश को कम करती है। तो यहाँ पर मैंने 2 डिस्प्रिन की गोलियां ले ली हैं। इसको मैं बारीक पीस लूंगी। आपने भी इसको अच्छी तरह से पीसना है। अगर आपकी एड़ियां बहुत ज्यादा फटी हुई हैं, एड़ियों में दर्द होता है या फटी एड़ियों की वजह से खून निकलने लगता है, तो ये डिस्प्रिन की गोलियां उसको हील करेंगी। स्किन आपकी जुड़ने लग जाएगी, फटी एड़ियों में दर्द कम हो जाएगा। डिस्प्रिन को आपने डायरेक्ट अपनी स्किन पर कभी भी नहीं लगाना। इस तरह से मैं आपको रेमेडी भी बनाना सिखाऊंगी, वैसे ही आप बनाकर लगाएंगे तो आपको फायदा होगा। अब यहाँ पर आपने एक क्लीन बाउल लेना है। 2 डिस्प्रिन का पाउडर बनाकर मैंने इसमें ऐड कर दिया है। सेम इसी तरह से आपने इसको बनाना है। अच्छा जी, नेक्स्ट जो मैं इसमें ऐड कर रही हूँ ये आपकी स्किन के लिए बहुत ही जबरदस्त चीज है। ये मैं इसमें ऐड कर रही हूँ जैतून का तेल। सर्दियों में जैतून का तेल हमारी स्किन के लिए बहुत अच्छा होता है। ये स्किन को डीपली मॉइस्चराइज करता है, यानी कि स्किन के अंदर तक जाकर स्किन को हील करता है, रिपेयर करता है। और जिन लोगों के सर्दियों में हाथ पांव बहुत ज्यादा ठंडे रहते हैं, जल्दी गर्म नहीं होते, तो जैतून का तेल आप लोगों के लिए बहुत अच्छा है। ये स्किन में हीट पैदा करता है, स्किन को सॉफ्ट और स्मूथ बनाता है, रफनेस और ड्राइनेस को खत्म करने में हेल्प करता है। 1 चम्मच मैंने इसमें जैतून का तेल ऐड किया है। ये झुर्रियों को खत्म करने का काम करता है। इसमें एंटी एजिंग प्रॉपर्टीज होती हैं। इससे आपकी स्किन स्मूथ हो जाती है, नीट एंड क्लीन हो जाती है। फटी एरियों के लिए, खुश्क जल्द के लिए या फिर खुश्की की वजह से खारिश होती है, तो ये ऑयल आप लोगों के लिए बेस्ट है। नेक्स्ट मैं इसमें ऐड करूंगी चीनी। यहाँ पर मैंने 1 छोटा चम्मच चीनी ली थी, उसको अच्छी तरह से पीस लिया। उसके बाद मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। इसमें आपने मोटी चीनी का इस्तेमाल नहीं करना, बिल्कुल बारीक पिसी हुई चीनी आपने ऐड करनी है, ताकि जब हम अपनी स्किन पर मसाज करें तो ये हमें चुभे ना। चीनी भी ड्राई स्किन के लिए बहुत अच्छी है। ये स्किन को सॉफ्ट बनाती है, डेड स्किन को रिमूव करती है। जब आप इसको अपनी स्किन पर यूज करेंगे ना, तो फिर आपको इसके रिजल्ट का अंदाजा होगा कि वाकई इसके रिजल्ट इतने अमेजिंग हैं। चीनी से जब हम अपनी स्किन पर मसाज करते हैं तो ये ब्लड सर्कुलेशन को तेज कर देती है और स्किन जल्दी से हील होने लगती है, ग्लो आने लगता है, रफ और ड्राई स्किन रिमूव हो जाती है और आपकी स्किन बहुत ज्यादा हेल्थी और ग्लोइंग हो जाती है। बहुत से लोग ऐसे करते हैं, जब तक उनकी स्किन ड्राई नहीं हो जाती, स्किन में क्रैक्स नहीं पड़ जाते, तब तक वो कोई भी मॉइस्चराइजर या क्रीम यूज नहीं करते। इस तरह क्या होता है कि स्किन बहुत ज्यादा खराब हो जाती है और उसको रिपेयर होने में काफी टाइम लग जाता है। तो बेहतर यही है, जैसी सर्दियां स्टार्ट हों आप अपने हाथ पांव की केयर करना स्टार्ट कर दें। और यहाँ पर मैंने 1 छोटा चम्मच इसमें ग्लिसरीन ऐड की है। ये भी स्किन के लिए बहुत अच्छी है। सर्दियों में ड्राइनेस और रफनेस को खत्म करने के लिए ग्लिसरीन बहुत अच्छी चीज है, लेकिन हम इसको डायरेक्ट नहीं यूज कर सकते, इसलिए इसको रेमेडीज में यूज करना चाहिए ताकि आपको इससे फायदा हो। ग्लिसरीन को अगर थोड़ा सा अपनी स्किन पर लगा कर देखें तो आपको फील होगा कि इसमें से हीट निकल रही है, इसलिए इसको सर्दियों में यूज किया जाता है। ये स्किन को बहुत ज्यादा मॉइस्चराइज करती है, स्किन को डीपली हाइड्रेट करती है और खुश्क मौसम में स्किन को नमी फ्राहम करती है। उसके बाद नेक्स्ट जो चीज मैं इसमें ऐड कर रही हूँ ये है पेट्रोलियम जेली। आप किसी भी कंपनी की पेट्रोलियम जेली ले सकते हैं। 1 बड़ा चम्मच मैंने इसमें पेट्रोलियम जेली ऐड की है। पेट्रोलियम जेली ऐड करने से ये एक थिक सा बाम बन जाएगा जो आपकी स्किन पर आसानी से अप्लाई होगा, आपकी जल्द को नरम और मुलायम बनाएगा। सर्दियों में पेट्रोलियम जेली आप लोगों के पास लाजमी होनी चाहिए, इसके बहुत ज्यादा फायदे हैं। फटी एड़ियों के लिए आप लोग महंगी महंगी क्रीम्स खरीदते हैं, लेकिन इस रेमेडी को यूज करने के बाद आपको कोई भी महंगी क्रीम खरीदने की जरूरत नहीं पड़ेगी। जितनी भी इसमें चीजें ऐड की हैं वो आप एक बार लाकर रख लें और उसको बहुत बार आप यूज कर सकते हैं।
इस रेमेडी को यूज करने के बाद आपकी स्किन कभी भी ड्राई नहीं होगी, रफ नहीं होगी। सर्दियों में भी आपके हाथ और पाँव बहुत ज्यादा नरम और मुलायम रहेंगे। जितनी भी खवातीन मेरी ये वीडियो देख रही हैं, इस रेमेडी को जरूर बनाकर ट्राई करें, क्योंकि घर के काम करने की वजह से हाथों की स्किन बहुत ज्यादा ड्राई हो जाती है और सर्दियों में हाथों का कलर भी खराब हो जाता है, झुर्रियां पड़ जाती हैं। तो इस रेमेडी को यूज करने के बाद आपके हाथ और पाँव बहुत ज्यादा खूबसूरत हो जाएंगे। जिन लोगों का हाथ पाँव का कलर सर्दियों में खराब हो जाता है तो उनके लिए ये रेमेडी बहुत अच्छी है। ड्राइनेस को रिमूव करेगी, इसके साथ ही आपके कलर को भी फेयर करेगी। नेक्स्ट मैं इसमें ऐड कर रही हूँ कोकोनट ऑयल। ये भी स्किन के लिए बहुत अच्छा है। सर्दियों में ये जम जाता है तो आप इसको थोड़ा सा गर्म कर लें, उसके बाद इसमें ऐड करें। यहाँ पर थोड़ी सी वीडियो कट गई थी, मैंने 1 चम्मच भरकर नारियल का तेल इसमें ऐड किया है। ये भी स्किन से रफनेस और ड्राइनेस को खत्म करता है, स्किन को सॉफ्ट और स्मूथ बना देता है। नारियल का तेल स्किन से झुर्रियों को खत्म करने के लिए भी बहुत अच्छा होता है। और अगर आप नारियल के तेल से रोजाना स्किन पर मसाज करते हैं तो ये कलर को फेयर करता है, स्किन को टाइट करने में हेल्प करता है, रफनेस और ड्राइनेस को रिमूव करता है। अब यहाँ पर आप इस क्रीम का टेक्सचर देख सकते हैं, कितनी ज्यादा सॉफ्ट और स्मूथ ये क्रीम बन गई है। मिक्सिंग आपने बहुत अच्छी तरह से करनी है, जितनी अच्छी मिक्सिंग करेंगे रिजल्ट भी आपको उतने अच्छे मिलेंगे। जितनी भी चीजें मैंने इसमें ऐड की हैं ये आपकी स्किन पर मैजिक की तरह वर्क करेगी, आपकी स्किन को रिपेयर करेगी। ये क्रीम हर तरह के लोग यूज कर सकते हैं। इसमें मैंने कोई भी ऐसी चीज नहीं ऐड की जो आपकी स्किन पर एलर्जी करे या फिर रैशेस हों आपको। बस आपने ख्याल रखना है कि चीनी आपने बहुत बारीक पिसी हुई ऐड करनी है और दूसरा आपने तमाम चीजों की मिक्सिंग बहुत अच्छी तरह से करनी है। उसके बाद आप इसको किसी भी कंटेनर में निकाल लें और आप इसको रूम टेम्परेचर पर भी रख सकते हैं, ये बिल्कुल भी खराब नहीं होगी। यहाँ पर आपको ये थोड़ी सी पतली लग रही होगी, लेकिन इसमें नारियल का तेल ऐड किया है, थोड़ी देर के बाद ये क्रीम जम जाएगी। इस क्रीम के रिजल्ट्स बाजार की महंगी क्रीमों से बहुत अच्छे हैं और इसका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है। आपने इसको इस्तेमाल कैसे करना है, दिन में किसी भी वक्त जब भी आप अपने हाथ पाँव को वॉश करें आप इस क्रीम को यूज कर सकते हैं और रात के टाइम स्पेशली आपने इस क्रीम को लगाना है। फटी एड़ियों पर आपने अच्छी तरह से इसको लगाकर मसाज करना है, तब तक मसाज करें जब तक ये आपकी स्किन में एब्जॉर्ब ना हो जाए। और ये क्रीम आपको बहुत ज़्यादा लेने की ज़रूरत नहीं है, बिल्कुल थोड़ी सी क्वांटिटी में आप लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कितनी ज़्यादा ऑयली क्रीम है, थोड़ी सी क्वांटिटी में भी लेंगे तो आपकी स्किन को बहुत अच्छी तरह से मॉइस्चराइज कर देगी। रोज़ाना आपने इस क्रीम को इस्तेमाल करना है और जैसे जैसे आप इस क्रीम को यूज़ करते जाएंगे आपकी स्किन टाइट होगी, खूबसूरत होगी, झुर्रियाँ ख़त्म हो जाएंगी और हाथ पाँव का कलर भी ब्राइट हो जाएगा। और ये क्रीम आपने अपने चेहरे पर बिल्कुल भी नहीं लगानी, ये सिर्फ हाथ पाँव के लिए है। पूरी रात ये क्रीम आपकी स्किन पर रिपेयरिंग का काम करेगी, आपकी जल्द को बहुत ज्यादा खूबसूरत बना देगी। अच्छे से मसाज करने के बाद जो एक्स्ट्रा क्रीम होगी उसको आप टिश्यू से साफ कर सकते हैं। दिन में जब भी आप अपने हैंड्स को वॉश करें इसकी थोड़ी सी अमाउंट अपने हैंड्स पर लगा लिया करें, मसाज कर लिया करें। इसको लगाने के बाद आपको कोई भी मॉइस्चराइजर लगाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, आपके महंगे लोशन से जान छूट जाएगी। इस क्रीम का टेक्सचर बहुत ज्यादा ऑयली है, ड्राई स्किन वालों के लिए इससे अच्छी क्रीम और कोई भी नहीं हो सकती। इस क्रीम को आप जरूर ट्राई करिएगा और मुझे कमेंट्स में भी बताएं आपको इसके रिजल्ट्स कैसे मिले। यहाँ पर मैं अपनी वीडियो को एंड करती हूँ। अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को फ्रेंड्स एंड फैमिली में भी शेयर कर दें। मैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में मिलूंगी, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।